यारों जी भर के झील पल लगता है आजकल दौर अपना आएगा। यारों जो खुद पे हो
आते हुए रिवर राफ्टिंग के लिए मनीष और मैं आते हुए भाई ये रिस्क लाइफ के सबसे बड़ा रिस्क लेते हुए यारों जी भर के झील पर लगता है आजकल दौर अपना आएगा। यारों जो खुद पे हो यकीन तो जिंदगी हंसी तुझे कल बुलाएगा। है जुनून सा जीने में, है जुनून सा सीने में। How can I love you more? How can I love you more? यारों जी भर के झील पर लगता है आजकल दौर अपना आएगा। यारों जो खुद पे हो यकीन तो जिंदगी हंसी तुझे कल बुलाएगा। है जुनून सा जीने में, है जुनून सा सीने में। यारों जी भर के झील पर लगता है आजकल दौर अपना आएगा। यारों जो खुद पे हो यकीन तो जिंदगी हंसी तुझे कल बुलाएगा। है जुनून सा जीने में, है जुनून सा सीने में। How can I love you more? यारों जी भर के झील पर लगता है आजकल दौर अपना आएगा। यारों जो खुद पे हो यकीन तो जिंदगी हंसी तुझे कल बुलाएगा। है जुनून सा जीने में, है जुनून सा सीने में। करना पड़ता है ना। हाँ जी, कंट्रोल करना पड़ता है, कभी इधर करना पड़ता है इसलिए। नहीं नहीं नहीं, कुछ भी नहीं है, वही है सेक्शन। यारों जी भर के झील पर लगता है आजकल दौर अपना आएगा। यारों जो खुद पे हो यकीन तो जिंदगी हंसी तुझे कल बुलाएगा। है जुनून सा
जीने में साची है जुनून सा सीने में बहारों में गुनगुनाती राहों में धड़कने भी तेज है अब क्या करें ओ वक्त है तो जीने दे दर्द है तो सीने दे ख्वाहिशें अनजान है अब क्या करें हम धड़कने जैसे धड़के धड़कने दो क्यों है कोई आगे कभी शोला जो आप भी जाना है तो जा सकते। खुले हैं जो पल कहीं नजर लगता है अब है जाके हम फिक्र जो थी पीछे रह गई निकले उनसे आगे चल ले जा वीडियो भाई मैं तो भाई करते रहता ना पर ठंडा इतना ठंडा है भाई साहब साथ में चलिए चलाइए हाँ जी जोर से चलाइए चलाइए स्टॉप स्टॉप करिए Oh my god! Oh my god! हो रहा है ऐसे मत दे यार भाई अगर ये मार देगा नहीं नहीं कुछ भी नहीं हो गया एक दोस्त दूसरे दोस्त को बता रहा है जीवन में